अस्सलाम वालेकुम। आई होप आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। तो आज हम किया पिकांटो की एक और वीडियो लेके आए हैं। इस वीडियो का पर्पस मेनली ये होगा कि जिसमें हम आपको किया पिकांटो की लाइव सिटी ड्राइविंग की फ्यूल एवरेज बताएं, और सेकंड इसका पर्पस इसके साथ ये भी है कि आपको किया पिकांटो की कैबिन नॉइज़ का आइडिया हो सके, सिटी में कैबिन नॉइज़ क्या है। तो अभी हम ड्राइव कर रहे हैं सिटी में। आज इस साइड पे थोड़ी सी ट्रैफिक कम है, लेकिन जैसे हम आगे जाएंगे वहाँ पे ट्रैफिक थोड़ी ज़्यादा होगी, तो आपको आइडिया होगा कि किया पिकांटो सिटी में ऑलमोस्ट कितनी एवरेज देती है। तो साथ रहिए, पूरी वीडियो एंड तक देखिए, आपको आइडिया हो जाएगा कि किया पिकांटो की सिटी में क्या एवरेज है। अभी जो हमारी टोटल एवरेज है वो अभी तक 9 लीटर्स पर 100 किलोमीटर आ रही है। वो हमने जब का लास्ट टैंक फुल करवाया हुआ है और इसको सिटी में ही ड्राइव किया है, और ऑलमोस्ट 241 किलोमीटर इसको सिटी में ड्राइव किया है जब का लास्ट टैंक फुल करवाया हुआ है। अभी जो मीटर है वो शो कर रहा है, एक्चुअली ये जब मैंने पहले चेक किया था तो ये शो कर रहा था 240 किलोमीटर्स, ये मज़ीद चल सकती है। तो अभी थोड़ी सी राइड के बाद जो है ये शो कर रहा है कि 197 किलोमीटर और चलेगी। तो ये चेंज होती रहती है ड्राइविंग पैटर्न के हिसाब से। अभी जो ओवरऑल एवरेज है जब का लास्ट टैंक फुल कराया हुआ है वो 9 लीटर्स पर 100 किलोमीटर है, और ये इंस्टेंटेनियस एवरेज है। इंस्टेंटेनियस एवरेज का मतलब ये है कि अभी ये एवरी 2 सेकेंड्स जो है ना वो एक्सीलेटर को ऑब्जर्व करने के बाद ये एवरेज हमारे मीटर पे शो करता है कि हमें क्या एवरेज मिल रही है। तो ये चेंज होती रहती है। बेसिकली ये शो करती है कि इस टाइम पे आपको क्या एवरेज मिल रही है आपके एक्सीलेटर प्रेस करने के हिसाब से। तो ये चेंज होती रहती है। ओवरऑल जो है वो अभी हमें 9 लीटर्स पर 100 किलोमीटर मिल रही है। तो अभी इसको थोड़ा सा चलाते हैं और देखते हैं कि जो ये 9 लीटर्स पर 100 किलोमीटर है ये सिटी ट्रैफिक में एसी के साथ ऊपर जाती है, स्टेबल रहती है, या नीचे आती है। तो वीडियो का एंड तक लाजमी देखिएगा। अभी आपको पीओवी व्यू दिखाते हैं। एक चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूं। ये जो 241 किलोमीटर्स का डिस्टेंस कवर किया हुआ जो मैंने आपको अभी दिखाया है, इस पूरे 241 किलोमीटर्स के डिस्टेंस में मिनिमम 45 मिनट्स की आइडल गाड़ी रही है विद एसी ऑन। उसकी वजह से ये 9 लीटर्स पर 100 किलोमीटर शो कर रहा है। अदरवाइज़ जो इस गाड़ी से सिटी में मैं एवरेज लेता हूँ जब मेरी आइडलिंग ज़्यादा नहीं होती तो 12.5 से 13 के दरमियान, और अभी भी आई एम होपफुल कि ये तकरीबन 12.5 से लेकर 13 तक के बीच में सिटी में जाएगी। नेक्स्ट डेफिनेटली हम एक व्लॉग, जब हमारा ये टैंक खाली हो रहा होगा तो हम एक व्लॉग उस पे भी बनाएंगे कि इसने इस टैंक में कितने का पेट्रोल डला था, कितना पेट्रोल डला था, और उसने क्या एवरेज दी। क्योंकि ये मैंने सिर्फ इसीलिए सारी रीडिंग्स मैं इस दफ़ा ले रहा हूँ ताकि एग्जैक्ट एक आइडिया निकल आए। तो आपने ये चीज़ लाजमी माइंड में रखनी है कि इस ड्राइविंग में 241 किलोमीटर्स और ये जो एवरेज शो कर रहा है 9 लीटर पर 100 किलोमीटर, इसमें मिनिमम मैं आपसे बात कर रहा हूँ 45 मिनट्स की विद एसी ऑन आइडलिंग लाजमी ऐड कीजिएगा। कैबिन नॉइज़ का आई गेस आपको आइडिया हो रहा होगा कि नहीं हो रहा होगा, बट कुछ शायद पता लग जाए। अभी एसी लगा हुआ है और हम ड्राइव कर रहे हैं। मैं खैर विंडो नीचे करके कोशिश करता हूँ कि उसका भी कंपैरिजन किया जा सके ड्राइवर साइड की, अगर विंडो नीचे करते हैं।
मैं ड्राइवर साइड की विंडो नहीं फ़र्क पड़ता है, लेकिन कोई बहुत ज़्यादा अगर आप कहें कि बिल्कुल ही बाहर से कोई आवाज़ नहीं आती तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आवाज़ आती है लेकिन काफ़ी फ़र्क पड़ जाता है। लेकिन इन सारी चीज़ों के लिए कैबिन नॉइज़, रेयर लेग स्पेस और इस किस्म के जो इश्यूज़ हैं उसके लिए आई वुड सजेस्ट यू कि आप किया डीलरशिप पे जाके टेस्ट ड्राइव लें। इस तरह लेग स्पेस तो पिछली वीडियो में आप देखें जाके, उसमें काफ़ी हद तक एक्सप्लेन की हुई है, लेकिन ये कैबिन नॉइज़ और इस तरह की चीज़ें जो हैं उसके लिए अगर आपको कंसर्न्स हैं ज़्यादा तो उस पर रिकमेंडेड यही है कि आप किया की डीलरशिप पे जाके टेस्ट ड्राइव ज़रूर लें। मेरा नहीं ख्याल पूरे रास्ते में हम किसी भी जगह 20 से ऊपर चला सकें। Let's see. I guess 2 से 3 किलोमीटर ही चलाई है अभी हमने, और अभी आप देख लें ये 188 ही शो कर रहा है यहाँ पे। 1 मिनट, 188 ही शो कर रहा है यहाँ पे। इसको बिल्कुल कोई फ़र्क नहीं पड़ा, ये अभी तक 9 पे ही है। और इसके लिए सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि ये काफ़ी सारे डिफरेंट पैटर्न्स के साथ इसको ड्राइव हुई हुई है गाड़ी, तो अभी के मुताबिक आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं हुई। ये ओवरऑल एवरेज शो कर रहा है। तो ये था आज का लाइव किया पिकांटो सिटी ट्रैवलिंग। इंशाल्लाह 1-2 दिन में आपके साथ कुछ और किया पिकांटो की वीडियोस लेके आएंगे, तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी दबा दें। बड़ा अजीब सा लगता है यार वैसे ऐसे बोलना, तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए ताकि नेक्स्ट एक और इंटरेस्टिंग फीचर्स की वीडियो हम किया पिकांटो की लेके आएंगे, तो उसका नोटिफिकेशन आपको आ जाएगा। थैंक यू सो वेरी मच फॉर वॉचिंग दिस, और अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।